दोस्तों नेपरा ने नेट मीटरिंग के बारे में एक प्रपोज अमेंडमेंट 2025 पेश की है जिसके बाद एक शोर मिचा हुआ है नेट मीटरिंग खत्म हो गई इस अमेंडमेंट में काफी पॉइंट है मैं जिस पॉइंट पर डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये पॉइंट है बिलिंग का जो मेकानिज्म है वो क्या है बेसिकली नेट मीटरिंग और नेट बिलिंग में क्या डिफरेंस है ये कस्टमर का क्लियर होना जरूरी है देखते हैं इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव क्या है इस वीडियो में हम नेट मीटरिंग और नेट बिलिंग का फर्क समझेंगे कंज्यूमर के बेनिफिट देखेंगे नेट मीटरिंग में और नेट बिलिंग में तो चलिए देखते हैं आज हम क्या क्या चीजें डिस्कस करेंगे सबसे पहले देखेंगे नेट मीटरिंग और नेट बिलिंग की डेफिनेशन उसके बाद देखेंगे यूनिट वर्सेस अमाउंट एडजस्टमेंट इसकी सिंपल एक्सप्लेनेशन देख देखेंगे कि यूनिट एडजस्ट कैसे होते हैं और अमाउंट एडजस्टमेंट कैसे होती है इसके बाद एग्जांपल देखेंगे कि अगर कोई कस्टमर इंपोर्ट यूनिट करता है और एक्सपोर्ट यूनिट करता है नेट मीटरिंग में उसका बिल कैसे जनरेट होना था और नेट बिलिंग में उसका बिल कैसे जनरेट होना है और देखेंगे कस्टमर के बेनिफिट नेट मीटरिंग में हाई थे और नेट बिलिंग में कस्टमर के बेनिफिट लो होंगे और देखेंगे पाकिस्तान में इस वक्त करंट स्टेट स्टेटस नेट मीटरिंग का और नेट बिलिंग का इसके बाद कॉमन मिसकंसेप्ट डिस्कस करेंगे और उसके बाद फाइनल फॉर सोलर यूजर हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले हम देखते हैं नेट मीटरिंग क्या है बेसिकली नेट मीटरिंग में इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट यूनिट जो है वो ऑफसेट होते हैं दूसरे लफ्जों में इम्पोर्ट माइनस एक्सपोर्ट यूनिट किए जाते हैं अगर वो पॉजिटिव आते हैं तो कस्टमर को बिल पे करना पड़ता है अगर वो होते हैं तो कस्टमर के एक्सेस यूनिट डिपार्टमेंट की तरफ होते हैं और नेट मीटरिंग में जो बिल है वो बिल जनरेट होता है इम्पोर्ट माइनस एक्सपोर्ट करके जो नेट यूनिट आते हैं उन पे बिल जनरेट होता है और इस तरीके से कस्टमर को जो एक्सपोर्ट यूनिट होते हैं उनका फुल बेनिफिट मिलता है यानी अगर एक्सपोर्ट यूनिट रिटर्न हो उसकी अमाउंट दी जाए वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन एट के हिसाब से मिले जबकि वो अगर इम्पोर्ट यूनिट के साथ उसका ऑफसेट होगा तो उस तरह कस्टमर को जो बेनिफिट होगा वो फोर्टी और फिफ्टी के दरमियान का पर यूनिट रेट होगा हिसाब बेनिफिट मिलेगा पच्चीस रूपए अट्ठानवे पैसे की बजाय अब देखते हैं नेट बिलिंग क्या है नेट बिलिंग में इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट यूनिट जो है उनको सेपरेट ट्रीट किया जाता है और इम्पोर्ट यूनिट पर जो टैरफ रेट है वो वो एप्लीकेबल होता है और एक्सपोर्ट यूनिट पर जो फिक्स लो रेट होता है वो एप्लीकेबल होता है फिर इन दोनों की अमाउंट को प्लस माइनस करके बिल जनरेट किया जाता है यानी दूसरे लफ्जों में एक्सपोर्ट यूनिट जो 40 और 50 के दरमियान एडजस्ट होते थे इंपोर्ट यूनिट के अगेंस्ट अब उनका बेनिफिट पच्चीस रुपए अठानवे पैसे के हिसाब से दिया जाएगा अब के रेट के मुताबिक देखते हैं इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है नेट मीटरिंग जो है इसमें पहले यूनिट एडजस्ट होते हैं फिर उसके बाद अमाउंट कैलकुलेट की जाती है जबकि नेट बिलिंग में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट यूनिट की पहले अमाउंट कैलकुलेट की जाती है फिर उसके बाद उस अमाउंट को प्लस माइनस किया जाता है देखते हैं इसकी सिंपल एग्जांपल। पोज एक कस्टमर के इंपोर्ट यूनिट 500 हंड्रेड है और एक्सपोर्ट यूनिट 300 हंड्रेड है इसके नेट मीटरिंग के मुताबिक कैसे बिल बनेगा पहले नेट यूनिट कैलकुलेट किए जाएंगे जो इम्पोर्ट यूनिट में से एक्सपोर्ट यूनिट

आखिर में फाइनल बिल जनरेट होगा जो अमाउंट आएगी इम्पोर्ट की उसमें से जो एक्सपोर्ट का क्रेडिट आएगा वो माइनस कर दिया जाएगा इस तरीके से उसका बिल कैलकुलेट होगा अब देखते हैं इन दोनों में कौन सा बिल हाई है नेट बिलिंग का बिल हमेशा हाई होगा नेट मीटरिंग से क्यों क्योंकि उसमें जो पच्चीस रूपए अठानवे पैसे वाले यूनिट हैं वो एडजस्ट होते हैं इंपोर्ट यूनिट रेट के साथ जो रेट है फोर्टी एट फिफ्टी रुपीज टेरफ के लिहाज से अब देखते हैं कस्टमर बेनिफिट का कंपेरिजन नेट मीटरिंग में कस्टमर को हाई बेनिफिट मिलता है जबकि नेट बिलिंग में कस्टमर को लो बेनिफिट मिलता है क्योंकि कस्टमर के जो यूनिट है वो हाई रेट यूनिट के मुताबिक एडजस्ट होते हैं नेट मीटरिंग में जबकि नेट बिलिंग में एक्सपोर्ट यूनिट को लो रेट के साथ मल्टीप्लाई करके एक्सपोर्ट क्रेडिट कैलकुलेट किया जाता है देखते हैं इस वक्त पाकिस्तान में करंट स्टेटस क्या है पाकिस्तान में इस वक्त तक नेट मीटरिंग एप्लीकेबल है अलबत्ता जो नेट बिलिंग है ये फ्यूचर में ये मॉडल प्रपोज किया गया है जब इसकी अप्रूवल होगी तो ये फ्यूचर में नेट बिलिंग के मुताबिक कैलकुलेशन होगी देखते हैं कॉमन मिसकनसेप्ट क्या है आमतौर तो पर लोगों का कहना यह है की नेट बिलिंग और नेट मीटरिंग सेम है जबकि ऐसा नहीं नेट मीटरिंग में कस्टमर को ज्यादा बेनिफिट है नेट बिलिंग की निस्बत दूसरा मिसकैप्टे है एक्सपोर्ट रेट नेट बिलिंग में और नेट मीटरिंग में सेम लगता है रेट अलबत्ता सेम होता है क्योंकि एक्सपोर्ट रेट कम होता है इंपोर्ट रेट के मुकाबले में इसलिए ये नेट मीटरिंग में बेनिफिट कस्टमर को नेट बिलिंग के मुकाबले में ज्यादा होता है अब देखते हैं किस किस को इसमें केयर कर की जरूरत है सबसे पहले एग्जिस्टिंग सोलर यूजर जो है उनको इसमें जरूरत है न्यू सोलर इन्वेस्टर जो हैं, उनको इस सिलसिले में केयर करने की जरूरत है क्योंकि नेट बिलिंग में नेट मीटरिंग के मुकाबले में लंबा पीरियड दरकार होगा उनकी इन्वेस्टमेंट के रिटर्न के लिए जो इंडस्ट्रियल कस्टमर हैं उनको केयर करने की जरूरत है क्योंकि नेट बिलिंग की सूरत में उनकी पर यूनिट कास्ट इंक्रीज होगी और उनको मार्केटिंग में इन चीजों का सामना करना पड़ेगा फाइनल डिसीजन ये है कि कस्टमर के लिए नेट मीटरिंग बेस्ट है और नेट बिलिंग में कस्टमर को लॉस है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे नए टॉपिक में नई डिस्कशन के साथ उस वक़्त तक के लिए इजाजत दीजिए असलामकम वरम्तुल्ल